तना अबा रेड सॉइल मार्केट तो सत्रह के अंदर यहाँ पे जो गवर्नर थे अब्राहम पत्रस साहब उन्होंने ये मार्केट बनाई थी उस वक्त इसको सैटरडे मार्केट कहा जाता था इतफाक़ से आज सैटरडे है और आज ही हम इसी मार्केट में जा रहे हैं लेकिन लेटर ऑन ये मंडे मार्केट भी कहने लग गई अब तो ये आ, मतलब हर वक्त खुली रहती है दो बजे टू एम मतलब रात के दो बजे यहाँ पे काम शुरू हो जाता है ठीक है यहाँ पे जाने का मकसद एक ये है कि एक तारीखी तो जगह है वो देख लेंगे हम सेकेंडली ये है कि यहाँ पे सामान बहुत सस्ता मिलता है वो भी आइडिया हो जाएगा और थर्ड आपको थोड़ी सी मजीद हिस्ट्री का लेसन भी मैं आपको दूँगा और इसके अलावा ये बता दूँ कि ये मार्केट जो है ना ये इसके ए टू जी ब्लॉक हैं और हर ब्लॉक में ए टू जी के अंदर मतलब बिल्डिंग्स को कहा जाता है ए A, A ब्लॉक बी ब्लॉक सी ब्लॉक D ब्लॉक और हर जो ब्लॉक है या बिल्डिंग आप कह लें इनकी ज़ुबान में ब्लॉक कहते हैं हर ब्लॉक में कम से कम चार फ्लोर हैं और मोस्टली यहाँ पे कपड़े शूज़ ज्वेलरी एसेसरीज इस तरह की चीज़ें जो है ना वो मिलती हैं यहाँ पे ग्रॉसरी वगैरह आपको नहीं मिलेगी शायद अब मिलना शुरू होगी जाके देखते हैं जैसे मैंने कहा था कि ये बिल्डिंग्स के अंदर है ओपन मार्केट नहीं है ए टी एम भी वहाँ लगा हुआ इस मार्केट में एक चीज़ का बहुत खास ख्याल रखना है कि यहाँ पे चोर बहुत आते हैं जेब कतरे बहुत आते हैं आप इधर मार्केट में जब भी आएँ आपने अपने सामान की एक्स्ट्रा हिफाज़त रखनी है आपके आपने बैक पैक बैन रखा है तो उसको अपने आगे सीने पे लगा लें चाइनीज़ लोग इस तरह लगाते हैं यहाँ पे भी लोग इस तरह लगाते हैं अपने मौकों पर और जो या आपके बेल्ट है आपके पास लगी हुई आपके कमर पर तो उसको इस सीने पर यूँ करके लगा लें यहाँ पे बहुत चोर बहुत स्टेट खतरे हैं मुझे मैं जब यहाँ पे आ रहा था तो मुझे सब ने इस बारे में जो है ना ख़ास तौर पे कहा था कि आपने इसका ख्याल रखना है सो डू नॉट अंडर एस्टिट अंडर एस्टिमेट दिस ठीक है यहाँ पे सेफ्टी है सिक्योरिटी है काफ़ी चीज़ें बेहतर हैं लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर चोरी नहीं होती अभी यहाँ पर आजकल एक ट्रेंड है ईद के दिनों से पहले बहुत ज़्यादा जो है ना बाइक चोरी होती हैं तो अच्छे बुरे लोग हर जगह होते हैं ऐसा कुछ नहीं हो सकता कभी नहीं हो सकता कि भाई बिल्कुल ही जो है ना हर इला एक सोसाइटी जो है ना जस्ट सोसाइटी बन जाए ये हॉकर दें सामान लेने रहे तो हैं के 12 प्लस फ्लोर हैं ये इसके लिफ्ट के ऊपर इसका मैप बना हुआ है मिनिमम चार होंगे किसी भी ब्लॉक में और उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं अब इसके देख लें बेसमेंट बी वन बी टू और इसके नीचे मेट्रो भी है अगर आपने शॉर्ट्स लेने हैं पैंट्स लेनी हैं जीन्स लेनी है सब कुछ यहाँ अवेलेबल है और यहाँ पे ये मुझे सूट भी आ रहा है ये यहाँ पे सूट्स भी अवेलेबल हैं तो अच्छी क्वालिटी के नहीं है बट ठीक है यहाँ लोग ज़्यादा पहनते नहीं हैं इसलिए यहाँ पे पॉपुलर नहीं है इस मार्केट से पहले एक और मार्केट हुआ करती थी यहाँ पे जो बहुत फेमस थी पसार सेनान जो अब मौजूद नहीं है और वहाँ पर कोई स्टेशन वगैरह बन गए हैं और अगर है भी सही मौजूद तो वो इतनी पॉपुलर नहीं है जितनी ये पॉपुलर है तो यहाँ पे भी स्टेशन बन चुका है इस मार्केट में भी मेट्रो स्टेशन आप डायरेक्टली यहाँ पे मेट्रो के थ्रू आ सकते हैं तो जो पसारान थी उस पर ज़्यादातर कब्ज़ा था चाइनीज़ का और 1740 के अंदर हुआ ये कि वहाँ की जो लेबर क्लास थी जो चाइनी चीनी फैक्ट्रियों में मतलब शुगर की फैक्ट्रीज़ के अंदर काम करते थे उन्होंने जो है ना आवाज़ बुलंद करना शुरू कर दिया हुकूमत के खिलाफ क्योंकि हुकूमत जो है ना वो उनको कीमत नहीं दे रही थी सही शुगर की और जो मालकान थे उन्होंने उकसाया लेबर को और वो भी मालकान भी बहुत तंग थे क्योंकि जो डच थे जो यहाँ के रूलर थे उसको कलोनाइज़ किया हुआ था वो शुगर को अपने अपने मुल्कों में भेज रहे थे उसी पुराने रेट पे हालांकि रेट्स बढ़ चुके थे और वो जो है ना क्या कहते हैं लेबर को इतना तनखा ही नहीं मिल पा रही थी और मालकान भी तंग थे उनके पैसे पूरे नहीं हो रहे थे उनके खर्चे पूरे नहीं हो रहे थे तो उन्होंने जो है ना आवाज़ उठाना शुरू कर दी हुकूमत के ख़िलाफ़ तो हुकूमत ने पहले उनको समझाया आराम से उनको समझ नहीं आई उन्होंने उन्होंनेजाज किया और कुछ अपने प्रूफ्स भेजे हुकूमत ने तो उन्होंने साठ बंदे हुकूमत को मार दिए के मार दिए जो फ़ौजी थे मतलब ऑन फुट तो ओबियसली जो बादशाह होता है हुकूमत वक्त होती है उसको गुस्सा आता है उसको गुस्सा आया उन्होंने क्या किया उन्होंने उनके खिलाफ जो है ना एक तरह की एक जंग छेड़ दी और उसको जिनोसाइड भी बोला जाता है चाइनीज़ के खिलाफ तकरीबन दस हज़ार चाइनीज़ जो है ना वो मारे गए उस रेॉर्ट्स में और उनका ख़िलाफ़ उनके उनको उस जकार्ता शहर से जो है ना वो बाहर निकाल दिया गया और उसका मतलब उस एरिया का नाम उन्होंने चाइना टाउन कहा और उनको ये मतलब के रिस्ट्रिक्ट कर दिया कि अगर आपने चाइना टाउन से भी निकलना है और जकार्ता की तरफ़ आना है तो आपको एक परमिट दिखाना पड़ेगा उसके बगैर आप अपने चाइना टाउन से बाहर नहीं आ सकते एक तरह का जिनोसाइड हुआ कुछ लोग दस हज़ार कहते हैं कुछ लोग कहते हैं चौदह हज़ार सो एग्जैक्ट नंबर तो कोई भी बता सकता बिकॉज उस वक्त डाटा इस तरीके से सेव नहीं होता था एनीवेज़ इवन के चाइनीज़ का इतना बुरा हाल था कि उनको रात को जो है ना लाइटें भी जलानी नहीं दी जाती थी और इसके अलावा पूरे जावा के अंदर जहाँ तक चाइनीज़ छुप भाग के छुप गए थे तो बाउंट्री हंटर्स को कहा गया कि दो सोने के सिक्के उनको दिए जाएंगे दुका साइके उसको बोलते थे जो भी उनको पकड़ के लाएगा या फिर उनको मतलब डेड वाला लाएगा तो चाइनीज़ का इस तरह यहाँ पे इससेसल हुआ असल में जो जकार्ता था ये फाइनेंशियल कैपिटल था भी और अभी भी है और जो चाइन ये एक तरह का हब बना हुआ था है। जो चाइनीज़ थे वो यहाँ इम्पोर्ट करते थे गन्ना चाइन चीनी वगैरह के लिए असल में दिया जो, जो रीसेंट जकार्ता है ये मेन पोर्ट थी तो चाइनीज़ चाइना से आते थे और ये एक मतलब कि यूँ इनका एंकर पॉइंट था यहाँ पे सारे इकट्ठे होते थे और च, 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 चीनी का कारोबार जो है ना यहीं से किया जाता था यार यहाँ की जो मार्केट्स हैं ना उनका हाथ बिल्कुल पाकिस्तान की तरह ही है सारा खवतिन से भरा पड़ा है एक वजह ये भी हो सकती है ईद आ रही है और लेकिन ज़्यादातर तो शॉप्स में देख रहा हूँ कि खातन की हैं ये देखें ये इनके ज़रा फैंसी ड्रेसेस हैं और इनकी ऑनर्स भी जो है ना वो खातन ही हैं यार ये सच में बहुत बड़ी मार्केट है बहुत बड़ी मार्केट है आई थिंक पूरा दिन गुजर जाएगा मार्केट ख़त्म नहीं होगी और अभी तो हम एक ब्लॉक में फिर रहे हैं और रोज़ा है इससे थोड़ा थक भी गया हूँ बट अमेजिंग कपड़े वाकई भाई बड़े सस्ते हैं यहाँ पे मतलब कि 100,000 में आपको तीन टी शर्ट्स मिल सकती हैं और तीन शॉर्ट्स भी मिल सकती हैं अगर आप पाकिस्तान से आ रहे हो तो टी शर्ट ज़्यादा लाने की जरूरत नहीं है नाइट शॉर्ट्स लाने की ज़्यादा ज़रूरत है इसी रेट में इसे थोड़ा सा एक्सपेंसिव हर मार्केट में मिल जाती है शॉर्ट्स और टी शर्ट बहुत सस्ती हैं यहाँ पर क्वालिटी वाइज ओबियसली बहुत अच्छी नहीं होंगी लेकिन गुजारा करना है आप लोगों ने अगर आप ट्रैवल पे आ रहे हो विज़िट करने आ रहे हो सॉरी तो बेहतर यही है मैं कहूँगा वजन उठाने से अच्छा है कि यहाँ से ही ले ली जाए पाकिस्तान की तरह यहाँ पे 12 बजे मार्केट नहीं खुलती यहाँ पे सुबह सात से आठ बजे मार्केट सारी की सारी खुल जाती है चाहे वो ग्रॉसरी शॉप हो चाहे वो कपड़ों की शॉप हो चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स शॉप हो वट्स ओ एवर तो वैसे भी अल्लाह ताला ने कहा है कि सुबह के वक्त तलाश करो तो ये इस्लामिक कंट्री है ये उस अमल करते हैं और सारे यूरोपियन कंट्रीज़ भी उसी अमल करते हैं हमारे यहाँ तो अभी भी यही बहस चल रही है पाकिस्तान में कि भाई रात बारह बजे तक मार्केटें खोले रखनी हैं और दिस एंड दैट ये आपको थोड़े से फ्लोर्स दिखाता हूँ India, है eh? <laughs> Ali, Ali. Ali. Yeah. My name oh. is Ali. Ali. Yeah. Oh, nice to meet you. Nice to meet you. <laughs> Aku juga. Happy holiday. Happy holiday. Happy holiday. Oh, thank you, thank you. Happy holiday. Thank you. <laughs> <laughs> is huge market it is not going to end uh, hello how are you Hi. nama saya nama saya Rosadi saya okay. oke okay. saya Ali Ali dari Pakistan oh pakistan oh thank you oh pakistan asalamualaikum waalaikumsalam. पे लोग बड़ी मजहबी रवादारी के साथ रह रहे हैं मैंने ये नोट किया है कोई किसी को तंग नहीं करता और आपस में भाईचारे से रहते हैं मोहब्बत से रहते हैं और रियली लाइक है मुझे बहुत पसंद आया यहाँ पे जिसने जो करना है वो करे लेकिन कुछ लिमिट्स हैं ओबियसली ये भी नहीं है कि बिल्कुल जो है ना आप जो दिल में आए करें आप पब्लिकली आप... पी नहीं कर सकते पब्लिक डिस्प्ले ऑफ अफेक्शन आप शो नहीं कर सकते हाथ पकड़ के चल सकते हैं लेकिन अच्छा नहीं समझा जाता यहाँ पर अभी भी ठीक uh, है और मज़ीद बहुत सी चीज़ें जो वेस्टर्न कंट्रीज़ में अलाव हैं वो यहाँ पर नहीं अलाव मैं तकरीबन दस मिनट से वॉक कर रहा हूँ स्टेशन की तरफ जाने की कोशिश कर रहा हूँ और मुझे दूर दूर तक स्टेशन नज़र नहीं आ रहा गाइस, आई एम गोइंग बैक और मेरा ख्याल है यहाँ पे हमें ये ख़त्म करना चाहिए मैंने कुछ हिस्ट्री लेसन देने की कोशिश की है उसमें कोई कमी रहेगी होगी तो मैं इनशाला उसको सेपरेटली जो है ना अपने शॉर्ट्स में या फिर इसी वीडियो में ऐड करने की कोशिश करूँगा इन यू अल्लाह हाफ़